हेलो एंड वेलकम बैक टू द शॉर्ट बम वीडियो गाइस। रिसेंटली मैंने मंगाई थी एक वेट स्केल मशीन फ्रॉम द मीशो एंड इसका प्राइस और इसकी ब्रांडिंग जो है वो मैं मेंशन कर दूंगी ऑन द स्क्रीन समवेयर। दिस इज़ हाउ इट वाज लुकिंग फ्रॉम आउटसाइड और इनसाइड से ये ब्लैक कलर में थी और ये टेम्पर्ड ग्लास से कवर्ड थी एंड ड्यूरेबल है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। मैक्सिमम 180 केजी का वेट ये बेयर कर सकती है एंड इसके साथ मुझे 2 बैटरीज रिसीव हुई थी एंड इसको इंसर्ट करने के बाद इट वाज वर्किंग फाइन। दिस इज हाउ इट वाज वर्किंग एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल।